2 hours later. हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम, आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार एंड गुड मॉर्निंग। तो ये वही स्लाइड है जो मैंने पिछली बार आपको दिखाई थी। तो आप देख ही सकते हैं यहाँ पे कितनी हाइट है, कितनी बड़ी पूरी स्लाइड आई है यहाँ पे। तो फिर हमने यहाँ पे मशीन लगा के इस रोड को दोबारा से खोलने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ से रोड भी थोड़ा खिसका हुआ। तो गाइस, आप अपनी दुआओं में याद रखिएगा और आप बने रहे इसी तरह। हम आपको दिखाएंगे। ये देखिए ऊपर से कितनी हाइट है, इसमें डेंजर है, पूरा कैप बनी हुई है, इसमें पूरा ही खतरनाक काम बन गया यहाँ पे। यहाँ से टोटल बंदर भी नहीं जा सकते हैं, इतना मुश्किल है। पूरा धूप है, अभी भी खिसक रहा है ये। आप देख सकते हैं हम यहाँ पे काम कर रहे हैं मशीन के साथ, और ऊपर से अभी भी ये खिसक रहा है। धूप लगी हुई, ऊपर से भी खिसक रहा है, रुकने का नाम ही नहीं लगेगा। अभी बेचारे ये देखिए, देखिए इस साइड से भी ये खिसक रहा है।
पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और एक प्यारा सा लाइक भी करें। आप बने रहे हमारे साथ, इंशाल्लाह हम आपको अच्छे से अच्छा करके दिखाएंगे, अच्छा अपडेट भी देते रहेंगे। गाइस फाइनली स्लाइड को कंप्लीट कर दिया हमने और रोड को दोबारा से खोला, बहाल किया। तो बात यह है कि जैसे अच्छा ये पहले रोड बना था वैसा तो नहीं बना, तो फिर भी अभी गाड़ियों की आमद रफ्त के लिए थोड़ा सा हमने खोल दिया। तो गाड़ियाँ इसमें छोटी तो नहीं चलती हैं, ये ट्रैक्टर वगैरह ही चलते हैं इसमें, ट्रैक्टर मशीनें छोटी बड़ी। तो रोड खोल दिया, पहले जैसा नहीं बना। तो अभी के लिए गुड बाय, टेक केयर, लव यू ऑल यूट्यूब फैमिली।